दोस्तों, अगर आपकी हड्डियों में आवाजें आती हैं, कटर पटर चटर, जब चलते हैं तो आवाज आती है, घुटनों में जोड़ से आवाज आती है, हाथों से आवाज आती है, हड्डियां कमजोर आपको लग रही हैं, तो उसके लिए एक बहुत अच्छी औषधि बताता हूं। बहुत बार बता चुका हूं, रिमाइंडर आपको दे रहा हूं। ठीक है, वो है चूना। गेहूं के दाने के बराबर चूना दूध में लें, सूप में लें, नहीं, किस में लें, लस्सी में लें, दही में लें, सूप में लें, पानी में लें, बस दूध के साथ मत लेना। बड़ा जबरदस्त रिजल्ट है भाई, कमाल है इसका, अचूक है ये। मैंने खुद के ऊपर भी किया, अपने फादर के ऊपर भी किया है, और बहुत से लोग, न जाने कितने लोगों के ऊपर इसका यूज लोगों ने किया इसका। भाई राजीव दीक्षित भी बताते थे, हमने एमए योगा के अंदर भी पढ़ा है, इसका पूरी डिटेल उसमें बताई गई है। तो बहुत अच्छा रिजल्ट है, कोई ऐसे नहीं हवा हवाई नहीं है। ठीक है, लेकिन सावधान रहना, उन लोगों को नहीं करना है जिनको पथरी बनती है। वो हड्डियां मजबूत करने के लिए क्या खाएं? वो खाएं तिल। उनको खाना है तिल। जिनको पथरी बनती है बार बार, वो तिल खाएं। तिल में भी बड़ा जबरदस्त रिजल्ट आता है। तिल थोड़ा गर्म होता है, कैल्शियम उसके अंदर भी बहुत होता है। तो जो चूना नहीं खा सकते, जिनको पथरी बनती है, वो तिल खाएं, और जिनको पथरी नहीं बनती वो चूना खाएं। ये छोटा सा काम कर लेना, बहुत अच्छा रिजल्ट है। आपके जॉइंट से संबंधित, चाहे कमर में दर्द है, घुटनों में दर्द है, कंधों में दर्द है, आपको अर्थराइटिस है, जोड़ों का दर्द है, सब में, आपकी हड्डियों में कटर पटर चटर पटर के जो भी आवाज आती है, सब के लिए अद्भुत है, कर लेना। ठीक है, और एकदम असर नहीं आएगा। आप सोचो कि मैंने एक हफ्ता किया, कोई मजा नहीं आया, भैया 3 महीने कम से कम आपको रिजल्ट अपने आप सामने नजर आ जाएगा। ओ दुनिया भर की बीमारियां जो ठीक होती हैं वो अलग है। ठीक है, करें, खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और आपको बता दो, तिल तिल कितना लेना? आधा आधा चम्मच, आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को। कब लेना? खाने के बाद ले लेना। ठीक है, और ये जो चूना आप खाते हैं ना, चूने से बच्चों की हाइट भी बढ़ती है। चूने के बहुत फायदे हैं। ये तो मात्र मैं भी आपको हड्डियों के बारे में बता रहा हूं, हड्डियों की बीमारी के बारे में बता रहा हूं। बाकी चूने के इतने फायदे, अनगिनत फायदे हैं। तो आप एक टाइम खाएं, केवल गेहूं के दाने के बराबर, गेहूं के दाने के बराबर चूना लेना है। ऐसे मिलाएं और मिलाकर ले लें अच्छी तरह। उसको ऐसे नहीं, बहुत से लोग क्या करते हैं, चम्मच से मिलाते हैं, ऐसे डाला चम्मच, नहीं, ऐसे नहीं, बिल्कुल ऐसे मिला के पानी में या चम्मच में ऐसे पूरा घुल जाए, उसके अंदर एक भी दाना, उसका कण दिखाई ना दे। ठीक है, उसको मिलाएं, लें, और अपनी हड्डियों को एकदम मस्त और मजबूत रखें, लोहे की तरह स्ट्रांग रखें। आपको एक्स्ट्रा दवाई खाने की कोई आवश्यकता नहीं। जिनके घुटने ऑपरेशन के लिए बोल देते हैं ना, उनमें भी अद्भुत काम करता है ये। बस अपना वजन मत बढ़ने देना। वजन में तो दिक्कत आती भाई, फिर ओवरलोड हो जाता है। अगर आपका वेट कम है, आपके घुटनों में दर्द है, डॉक्टर ऑपरेशन को बोल रहे हैं, तो भैया ये कर लेना, यूज कर लेना। चूना या तिल, दोनों दोनों भी कर सकते हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको रिजल्ट मिलेगा। 3 महीने वेट कर लेना यार। अगर आपके ऑपरेशन से घुटने बच जाएं, तो इससे अच्छी बात क्या है। मैं आपसे कोई फीस नहीं ले रहा हूँ, मैं आपको कोई दवाई नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको कोई पुड़िया बना के नहीं दे रहा हूँ। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, और आराम तो मिलेगा। कितने परसेंट मिलेगा वो आपके हालात के ऊपर है। आपके हालात कैसे हैं, आपकी बॉडी की क्या सिचुएशन है, बीमारी किस कंडीशन में है। लेकिन करने में कोई भी नुकसान नहीं है। अनगिनत फायदे मैंने बताया कि इसके अलावा बहुत फायदे मैं बहुत बार बता चुका हूं, चूने के फायदे। तो आप केवल हड्डियों से संबंधित बात को सुनकर ही आप चूना ले लेना, ताकि आपकी हड्डी वाली प्रॉब्लम, हड्डियों में जो बीमारी है, उससे संबंधित जितनी भी बीमारियां हैं, हड्डियों से संबंधित जितनी भी, उन सब में काम करता है चूना और तिल। एक साथ लेना चाहे एक साथ ले लेना, यानी कि सुबह के टाइम आपने चूना ले लिया, खाने के बाद आधा आधा चम्मच तिल ले लिए। तिल थोड़े गर्म होते हैं, गर्म लगे तो मात्रा और कम कर देना, आधा चम्मच लेना। ठीक है,
खुश रहें, स्वस्थ रहें, मजबूत रहें। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मजबूत रहें।